हाय फ्रेंड्स, आज मैं पल्मोनॉल सिरप पे एक छोटी सी वीडियो बनाऊंगा। ये खांसी का सिरप है जो कि बहुत पॉपुलर कंपनी CCL का है। इसकी कीमत 80 रुपये है और ये खुश्क खांसी और बलगमी खांसी दोनों में इस्तेमाल होता है। इसके फ़ायदे ये हैं कि गले में ख़राश आई हो या बलगम वाली खांसी हो या खुश्क खांसी हो या कोई भी और नज़ला ज़ुख़ाम वाला मसला हो, तो ये इन सब कंडीशंस में बहुत मुफीद है। इसमें जो केमिकल कंपाउंड्स डाले गए हैं वो हमारे खांसी को बहुत अच्छे से दूर कर देते हैं। इसको बच्चे भी पी सकते हैं। बच्चों को आधा चम्मच या 1 चम्मच दें, बड़ों को 1 चम्मच या 2 चम्मच दे सकते हैं। इसको अगर पानी नीम गर्म पानी में मिक्स करके पिया जाए तो ज़्यादा मुफीद है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ये पल्मोनॉल सिरप पे थी एंड थैंक यू। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल।